किसी गांव में एक मशहूर जादूगर रहता था। वो अपनी जादुई ताकतों की वजह से गांव के बच्चों और बड़ों के दिलों को खुश करता था। जादूगर निहायत रहम दिल और नेक इंसान था और हमेशा लोगों की मदद करता। लेकिन गांव में एक चोर भी था जो अपनी चालाकी और लालच की वजह से मशहूर था। वो हर रात किसी न किसी के घर से चीजें चुरा लेता और हमेशा लोगों की मदद करता। गांव वाले उससे बहुत परेशान थे। एक दिन चोर ने सोचा, अगर मैं जादूगर के जादुई सामान को चुरा लूं तो मैं बहुत अमीर हो जाऊंगा। उसके जादुई सामान की मदद से मैं दुनिया का सबसे बड़ा चोर बन सकता हूं। चोर ने रात के वक्त जादूगर के घर जाने का मंसूबा बनाया। वो छिपकर जादूगर के घर की तरफ बढ़ा और सोचने लगा कि जादूगर को कैसे धोखा दे। जादूगर अपनी जादुई ताकतों के जरिए चोर के मंसूबे से पहले ही आगाह हो गया था। लेकिन उसने चोर को सबक सिखाने का फैसला किया। जादूगर ने अपने सामान के पास एक जादुई आईना रखा जो सच्चाई दिखाता था। चोर रात के अंधेरे में जादूगर के घर में दाखिल हुआ और जादुई सामान तलाश करने लगा। अचानक उसकी नजर आईने पर हो गई। पड़ी। जैसे ही वो आईने के करीब गया, आईने में उसकी अपनी तस्वीर नजर आई। लेकिन वो तस्वीर किसी चोर की नहीं बल्कि एक परेशान हाल और गरीब इंसान की थी। आईने ने चोर से कहा, तुम्हारी असल हकीकत यह है कि तुम्हारे दिल में सुकून नहीं है। तुम चोरी करते हो ताकि अपनी गुर्बत से निकल सको, लेकिन क्या तुम्हें कभी सुकून मिला? चोर हैरत से आईने को देखने लगा। उसकी आंखों में आंसू आ गए और उसने कहा, नहीं, मैंने कभी सुकून महसूस नहीं किया। मेरे दिल में हमेशा खौफ रहता है कि कहीं मैं पकड़ा ना जाऊं। जादूगर उस वक्त सामने आया और नरमी से चोर से बोला, अगर तुम अपनी चालाकी को नेक कामों के लिए इस्तेमाल करो तो तुम्हारी जिंदगी बदल सकती है। चोरी तुम्हें वक्ती फायदा तो दे सकती है, लेकिन हकीकी खुशी सिर्फ मेहनत और दियानतदारी से मिलती है। चोर ने जादूगर की बात सुनकर रोना शुरू कर दिया और कहा, आप ठीक कहते हैं। मैंने हमेशा आसान रास्ता चुना, लेकिन वो मुझे सुकून नहीं दे सका। आज से मैं अपनी जिंदगी बदलने का वादा करता हूं और मेहनत से अपनी रोजी कमाऊंगा। जादूगर ने चोर को तसल्ली दी और कहा, तुम्हारी जिंदगी बदलने के लिए मैं तुम्हारी मदद करूंगा। जादूगर ने चोर को एक छोटा सा काम शुरू करने के लिए कुछ रकम दी और उसे दुआ दी कि वो मेहनत और ईमानदारी के रास्ते पर कायम रहे।